ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ जी की फतेह। संगत जी ये डेरा बाबा नानक इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर से गुरदासपुर डेरा बाबा नानक आ। देखो फसलों डुब्बियां पईयां बिल्कुल पानी च, बहुत ज़्यादा नुकसान किए इत्थे हड़ा ने। फसलां डुब्बियां पईयां दूर दूर तक देखो। रोड भी बिल्कुल टुटे पे पानी आ। इधर तो कोई ना चल मैं कहना खार पई भी है इत्थों दी आओ ही आ सड़कां सारियां ब्लॉक हो गईयां। ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬੰਨ ਨੇ ਬਚਾ ਲਿਆ। देखो सड़क ब्लॉक हो गई। ਇਹ ਪਾਣੀ ਨੇ ਦੇਖੋ ਹਾਲ ਕੀਤਾ, ਪਾਣੀ ਨੇ ਇਹ ਤਬਾਹੀ ਮਚਾ ਰੱਖੀ।